अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू इट्स माइन किचन। आज मैं आपके साथ बड़े पाए की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, यानी कि बीफ पायों की रेसिपी जो है वो शेयर करने जा रही हूँ। इसकी कुकिंग मेथड के साथ साथ मैं इसको बताऊँगी कि इसको जरासीम फ्री कैसे किया जाता है और इसको स्मेल फ्री कैसे किया जाता है, यानी इसको वॉश करने का तरीका भी बताऊँगी। मुकम्मल गाइड करूँगी, तो एंड तक मेरे साथ रहिएगा। चलें आए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हमने पानी ले लेना है, खुला पानी लेना है, ताकि जिसमें सारे पाए जो हैं वो डूब जाएं। और जब ये अच्छी तरह गर्म हो जाए तो हमने पाए इसमें डाल देने हैं। यहाँ पे जो थोड़ा सा एक क्लिप मेरा स्किप हो गया था, तो मैंने आपको बता दिया है। अब ये देखें, जैसे ही मैंने पाए डाले हैं तकरीबन 2 मिनट बाद ये इसके जो पानी है वो बिल्कुल गंदा हो चुका है। तो हमें तकरीबन इसे 5 मिनट के लिए कुक करना है, ताकि जो जरासीम भी इसके ख़त्म हो जाए, इसकी जो स्मेल है वो भी ख़त्म हो जाए। उसके बाद हमने इसे स्ट्रेन कर लेना है तमाम पायों को। तो ये देखें जी, मैंने सारे इसको एक बड़े से छानने में डाल दिया है। अब हमने जो है टैप ओपन कर देनी है और हमने इसको अच्छी तरह वॉश कर लेना है। अब हम ठंडे पानी से वॉश करेंगे तो जिसके ऊपर जो जितने भी बाल वगैरह लगे होते हैं, बाल उतारने के लिए हमें अलग से मेहनत करनी पड़ती, वो भी नहीं करनी पड़ेगी। सारे जो बाल हैं ईजीली ना वो साफ़ हो जाएंगे। हल्का सा आप हाथ से करेंगे, सारे अच्छी तरह साफ़ हो जाएंगे। बिल्कुल ये जो पाए हैं नीट एंड क्लीन हो जाएंगे। और जब आप इसे पकाएंगे ना तो बिल्कुल भी इसमें से जो स्मेल नहीं आएगी। अब ये देखें जी, कितने ये पाए नीट एंड क्लीन हो चुके हैं, कहीं भी कुछ भी मैल कुचैल नज़र नहीं आ रही। तो जब भी पाए पकाएं इसी तरह वॉश करके पकाएं तो आपको बहुत बेहतर रिज़ल्ट मिलेंगे। अब जी इसमें हम डालते हैं लहसुन अदरक का पेस्ट। 2 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है। और 1 टेबल स्पून इसमें 1.5 टेबल स्पून हमने नमक ऐड करना है। 2 टेबल स्पून हल्दी पाउडर ऐड करना है। 3 पाए हैं, 3 पायों की रेसिपी लेने जा रही हूँ। और एक बड़ा मैंने प्याज काट लिया था, वो मैंने डाल दिया है। लहसुन और ये जी 3 बड़ी इलायचियाँ हैं और थोड़े से ये दालचीनी के टुकड़े हैं, ये डाल देने हैं। हमने ज़रा स्पाइसेस नहीं डालने। तो अब इसमें हमने पानी डाला है, तकरीबन 3 लीटर जो पानी मैंने इसमें डाला है। 3 पाए हैं तो 3 लीटर, एक पाए में 1 लीटर पानी जाएगा। तो पहले तो हमने जो फ्लेम है वो हाई रखनी है। जब इसकी सीटी बजना शुरू हो जाए तो हमने इसकी जो फ्लेम है लो टू मीडियम कर देनी है और तकरीबन इसे 45 मिनट के लिए कुक करना है। अब हम इसे कवर कर देंगे, कवर करके इसे 45 मिनट के लिए कुक करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया वैसे ही आपने इसको कुक करना है। जब तक हमारे पाए गल रहे हैं, जैसे हम इसका मसाला रेडी कर लेते हैं, ग्रेवी रेडी कर लेते हैं। 1 कप मैंने ऑयल लिया है और उसमें 2 प्याज डाल दिए हैं। तो एक पाई के लिए 1 प्याज, यानी कि मीडियम जो प्याज है वो लेना है। 2 प्याज यहाँ मैंने ले लिए हैं और 1 प्याज मैंने शुरू में पायों के साथ डाल दिया था। तो ये 3 पाए हैं तो 3 प्याज आएंगे। और इसको हमने तो हल्का सा फ्राई करना है। फ्राई करने के बाद इसमें हमने टमाटर डाल देने हैं, तकरीबन 3 मैंने टमाटर डाले हैं। और 2 टेबल स्पून इसमें मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल दिया है। अब हमने इसे कुक करना है कि टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं और लहसुन अदरक का जो कच्चापन है वो भी दूर हो जाए। तो जैसे ही ये सॉफ्ट होंगे टमाटर और लहसुन अदरक का कच्चापन दूर होगा, हम इसे किसी ब्लेंडर जग में डालेंगे और डालकर इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे, ताकि हमारे पास सिल्की स्मूथ और सा जो है सूप बनकर रेडी हो। बस ये देखिए इसमें मैंने डाल लिया है। अब इसे मैं ब्लेंड कर लूँगी। ये देखिए हमारे पास तो पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। हमने इसे इतना फ्राई करना है कि जो इसमें जो ऑयल है ना वो जी छोड़ दे। तो अब यहाँ पे हम कुछ स्पाइसेस डालेंगे। 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर डाला है और 2 टेबल स्पून ही रेड चिली पाउडर डाला है। 1 टेबल स्पून भुना कुटा ज़ीरा डाला है। हाफ़ टेबल स्पून नमक डाला है। नमक हम पहले भी डाल चुके हैं, तो अगर कम लगेगा तो इसके बाद हम इस एंड पे पूरा करके डाल देंगे। तो बस अब हम इसे फ्राई करेंगे ताकि जो मिर्चें हैं उनका कच्चापन दूर हो जाए। तो अगर ये नीचे लगना शुरू हो जाए तो आप थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छी तरह कुक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें तकरीबन 4 से 5 मिनट लगेंगे। इधर से हमारी जो ग्रेवी है वो रेडी हो जो रही है। हम पायों को चेक कर लेते हैं कि ये गल गए हैं कि नहीं। ये माशाल्लाह ये बहुत अच्छे गल चुके हैं। ये देखें जी किस तरह बिल्कुल आसानी के साथ ये टूट रहे हैं।
मक्खन मलाई की तरह ये सॉफ़्ट हो चुके हैं, इतने ही सॉफ़्ट हो चुके हैं जितने कि हमें चाहिए। अच्छा जी, मैंने यहाँ पे आपको बताना था कि ये जो पायों के साथ मैंने 2 बड़ी हड्डियाँ डाली थी, हड्डियाँ मैंने इसलिए डाली थी कि इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो मैं हमेशा पायों में ये डालती हूँ। तो अब यहाँ पे जो पाए हैं हम निकाल लेंगे, निकाल कर जो ग्रेवी बनाई है हमने इसमें डाल देंगे और यहाँ पे हमने तकरीबन 7 से 8 मिनट के लिए इसे फ्राई करना है, कुक करना है। अब ये बिल्कुल स्मेल फ्री है क्योंकि हमने लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाला है और कुछ गरम मसाले डाले हैं, इसे हमने बॉईल भी कर लिया है, बिल्कुल इसमें स्मेल नहीं आ रही। बस हमने यहाँ से तकरीबन 7 से 8 मिनट के लिए ही कुक करना है। जैसे ही ये यहाँ पे इसकी बुनाई हो जाएगी तो फिर हम इसमें जो हमने सूप बनाया था, यखनी बनाई थी, वो डाल देंगे। बस हल्के हल्के हाथों से हमने थोड़ी थोड़ी देर बाद इसे मिक्स करते रहना है। बस अब ये जी हम इसमें जो यखनी बनाई थी वो डाल देंगे। अगर आपको यहाँ पे यखनी कम लगे तो आप और भी पानी डाल सकते हैं। तो मुझे थोड़ी सी कम लगी तो मैंने 1 गिलास पानी और ऐड कर दिया। अब यहाँ पे हम तकरीबन 7 से 8 सब्ज़ मिर्चें डालेंगे और लो फ्लेम करके तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए हम इसे कुक करेंगे। तो ये जो प्रोसेस है करना ज़रूरी है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट बनता है, बहुत ज़बरदस्त टेस्ट बनता है। फिर इससे जो मसाले होते हैं वो अच्छी तरह पायों के अंदर एब्ज़ॉर्ब हो जाते हैं। अब यहाँ पे मैंने गरम मसाला डाला है, 1 टेबलस्पून घर का बना हुआ खुशबूदार गरम मसाला ऐड किया है। अब हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और फिर अब इसमें हम सब्ज़ धनिया ऐड कर देंगे और फिर 1 से 2 मिक्स देंगे ताकि तमाम चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। अब यहाँ पे एंड पे काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, ये बिल्कुल एंड पे डालना है। उसके बाद जो फ्लेम है हमने ऑफ़ कर देनी है क्योंकि अगर हम पहले डाल देते तो ये जो हमारा सूप है, जो हमारी यखनी है, ये ब्लैक की तरफ चली जाती। तो बस यहाँ पे जी अब ये देखें जी, ज़बरदस्त किस्म का जो है सिल्की स्मूथ सा जो सूप बनकर रेडी हो चुका है, जो बहुत ही मज़ेदार, बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। तो बस अब हम इसकी जो फ्लेम है वो ऑफ़ कर देंगे और अब हम इसे सर्व करेंगे। तो अब ये देखें जी, कितना प्यारा सूप बना है, कलर कितना प्यारा है, टेक्सचर कितना प्यारा है और इसका जो टेस्ट था वो तो बहुत ही कमाल का था। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अब यहाँ पे इसे गार्निश करेंगे। गार्निश हम इसको अदरक के साथ करेंगे, जिंजर के साथ करेंगे। तो ज़रूर इसको इसके साथ गार्निश करिएगा, ज़रूर इसमें ऐसे अदरक बारीक कटी हुई डालिएगा। बहुत जब ये मुंह में आती है तो बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है। अब मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ कि इसकी जो कंडीशन, फाइनल जो कंडीशन वो क्या है। ये देखें जी, कितने मक्खन मलाई की तरह ये हैं, ना ही ये ओवर कुकड हैं और ना ही ये क्या उसे कहते हैं या ना ही कि ज़्यादा गले हुए नहीं हैं। तो ये बिल्कुल परफेक्ट किस्म के बनकर रेडी हुए हैं। और अब इसकी मैं चपचपाहट चेक करवाती हूँ। जो असल पाए होते हैं उसमें चपचपाहट होती है, अब से बड़ी जो पायों की निशानी वो यही है। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।